क्या आप अपने घर के लिए एक रिलायबल एग्जॉस्ट फैन खोज रहे हैं? आज हम क्रॉम्पटन फ्लक्स एयर 225 एग्जॉस्ट फैन का डिटेल में रिव्यू करेंगे। ये फैन बेहतरीन एयर सक्शन और स्टर्डी डिजाइन के साथ आता है, जो आपके घर को हमेशा फ्रेश और ओडरलेस रखेगा। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम मेटल बिल्ड एंड प्रोटेक्टिव फ्रंट गार्ड। ये एग्जॉस्ट फैन एक प्रीमियम डिजाइन और लाइट रस्ट प्रूफ मेटल बॉडी के साथ आता है, जो लंबे समय तक बेहतरीन ड्यूरेबिलिटी सुनिश्चित करता है। इंडिया के टॉप सेलिंग ब्रांड क्रॉम्पटन का ये प्रोडक्ट खास तौर पर मॉडर्न होम्स के लिए डिजाइन किया गया है। इसके फ्रंट में एक मजबूत प्रोटेक्टिव गार्ड दिया गया है। ये स्टर्डी ग्रिल न केवल एक्स्ट्रा सेफ्टी प्रदान करता है, बल्कि बाहर से बर्ड्स और अनवांटेड मैटर को आपके कमरे में आने से पूरी तरह रोकता है। वर्सेटाइल एप्लीकेशन एंड हाई स्पीड परफॉर्मेंस। ये इक्विपमेंट बेहद वर्सेटाइल है, जिसे आप अपने डोमेस्टिक किचन, बाथरूम, स्टोर रूम या ऑफिस कैबिन की खिड़की पर बड़ी आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। शानदार परफॉर्मेंस के लिए इसमें 31 वॉट्स पावर पर 1380 आरपीएम की जबरदस्त स्पीड मिलती है। इसके स्पेशली डिजाइंड एरोडायनामिक ब्लेड्स 800 cmh की पावरफुल एयर डिलीवरी जनरेट करते हैं, जो कमरे से ह्यूमिडिटी और बदबू को तुरंत बाहर निकालकर आपको हमेशा फ्रेश और क्लीन एनवायरनमेंट देता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।